ये एक साउंड के लिए होंडा विजिट। जो एग्जैक्टली यहाँ पर एंड में आती है। और इसका व्हील खोल के ना फिर घुमा लगा कुछ चीज अंदर पड़ी हुई है, कुछ फंसा हुआ है। यही है, बंद कर दे पैदल। आपको भी वायरल करते हैं। मुझे मेहरबानी करें। ये टायर है जी, ये टायर है। व्हील कब का? मैं दिखा रहा हूँ। हाँ? वैसे फिर पेन की चक्कर में मैंने तो नहीं किया, पत्थर से निकल के नीचे गिरा है। अच्छा लेफ्ट के पीछे पत्थर है। दिखाओ। ये नीचे हटो। लाइट है? मोबाइल है तुम्हारे पास? सुबह ही खराब हुई है मोबाइल हमारे जमा है। जरा इसको स्टॉप करके देख ले, ये इस पे ही फ्लैश ऑन कर। ये पत्थर जो है ठहरो। पूरा ओपन करने की जरूरत नहीं है, देख लेना कि यहाँ पर एक पत्थर है इसके लिए। ये मुजरिम है, मुजरिम बाहर आ गया यार। इसने रात वास्तव में इस पे देखो, इसने रिग्रेशन तो नहीं डाली कहीं पे, कोई डैमेज कहीं पे पत्थर फिरता रहा है इसके अंदर। देख ले पहले, सही से देख ले, बंद करने से पहले रोशनी में देखने से। कितनी लाइफ है इनकी? ये लाइफ नहीं होती, इनकी थिकनेस देख ली जाती है। वही अभी तो सही है ना, अभी तो बेहतरीन है, अभी तो नए हैं। चलो काफी व्यूज आ जाते हैं। रिजवान भाई का दिमाग खराब कर दिया लोगों ने, हमने उनकी लगाई है। आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा है इस बारे में? बस आपके पास आना जाना लगा हुआ है। वो तो गाड़ी नहीं है तो तुम्हें में जाना पड़ता है ना। नहीं कोई ठीक है, टेस्टेड गाड़ी कौन सा नहीं है, 6 साल पहले से टेस्टेड है, इसमें मसला तो है ही कोई नहीं। नहीं, पाकिस्तान के हिसाब से ना। हाँ बिल्कुल, आपको इसमें सेटिस्फाई है? हाँ पहले से बहुत बेहतर।
कैसी गाड़ी डाउन करें